हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आपको बताएंगे कि अगर किसी का भी ब्लूटूथ अगर ख़राब हो जाता है और जैसे कि ख़राब होने के कारण एक बजता है, एक नहीं बजता, तो आज हम इसी का सलूशन लेकर आए हैं। तभी हम आपको दिखाएंगे वो सलूशन। तब तक देखिए, अगर एक ब्लूटूथ बाजता है, एक नहीं बाजता, उसे फेंकिए मत, आप उसे रखिए। अभी हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे, उसी से माध्यम आप अपना ब्लूटूथ ठीक कर लीजिए, आपका पैसा बच जाएगा। आप बने रहिए वीडियो के साथ। अभी हम आपको वीडियो दिखाते हैं। पहले हम सेटिंग को ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद हम नीचे स्क्रॉल करते रहेंगे। आप स्क्रॉल करते रहिए। स्क्रॉल करते हुए हमें एक एडिशनल सेटिंग मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमें एसेविटी में क्लिक करेंगे, वहाँ पर एसेविटी है। उस पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर हायरिंग का ऑप्शन देखेंगे, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वो जो ऑडियो बैलेंस है उसे पूरा था उसे आधा करेंगे। आधा करने के बाद गाइस दोनों ब्लूटूथ में आवाज़ आने लगेगा। बस यही थी हमारी सेटिंग गाइस। हमें आशा है गाइस कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। यहीं पर करते हैं वीडियो को एंड। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।